राधे राधे, राम राम दोस्त। क्या आपके कान भी भारी ज्वेलरी पहनने की वजह से ऐसे बड़े या फट गए हैं? तो अब घबराने की ज़रूरत नहीं है। चौहान ज्वेलर्स अब लेके आए हैं आपके लिए बिना टाका बिना दर्द के कान ठीक करने की आधुनिक तकनीक। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये जो दीदी हैं हमारी, ये हमारे यहाँ लगभग 100 किलोमीटर दूर मैनपुरी से हमारे यहाँ आई हुई हैं। इन्हें इनकी बहन ने रेफरेंस दिया था कि हमारे यहाँ पर ऐसे ऐसे करके कान ठीक होते हैं बिना टाँके के। ये शुरुआत में थोड़ा सा घबरा रही थी, पर जब हमने उनका ट्रीटमेंट किया तो उनको बिल्कुल कोई पेन वेन वगैरह कुछ नहीं हुआ और बहुत ही संतुष्ट होकर यहाँ से गई। अगर आपका एयर लूप से जुड़ा कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और फॉलो करें।